तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme C55 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग बंद होता है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Realme C55 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। एक और भी इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद उन सेटिंग को करने के लिए आपको आना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको आना पड़ेगा फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। देन आपको एसेबिलिटी में आना है, यहाँ पर हियरिंग पर क्लिक करना है। अब आपको मोनो ऑडियो सेटिंग दिखाई देगा, तो आपको यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह सेटिंग कर लेंगे तो आपका आवाज़ काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। अब आपको आना है दोबारा एडिशनल सेटिंग में, नीचे डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, अबाउट फ़ोन में जाना है, उसके बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर आपको दिखाई देगा, उस पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई देगा आपके एंड्रॉयड फ़ोन में, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो Realme C55 का फ़ोन यूज करते होंगे और उसको आवाज़ को बढ़ाना है, आपका स्पीकर फट गया हो, चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो जब आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। तो दोस्तों बस आपको यही 2 सेटिंग करना है, उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको अदर कोई टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर देंगे, मैं उस पर वीडियो बना दूँगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।